सेफली उनको इवैक्यूएट किया जा रहा है। वैसे ही जो नुकसान हुआ है कई बिल्डिंग्स पे इसमें गिरी है, कई इसमें गाड़ियाँ नदी में गई है, तो उस चीज़ को भी उसका भी एक पूरा जायज़ा लिया जा रहा है। और डिज़ास्टर रिलीफ फंड के माध्यम से जिन लोगों का इसमें नुकसान हुआ है, खास करके जो प्रॉपर्टी का नुकसान हुआ है, उनको मुआवजा देने के लिए भी प्रयास करेंगे। और जो सड़कों का इसमें नुकसान हुआ है उसके लिए मैं खुद इलाके का दौरा कर रहा हूँ। बीइंग द PWD मिनिस्टर ऑफ स्टेट, ये हमारा दायित्व है कि हम इलाके में जाएँ, लोगों से भी मिलें और अर्ली रेस्टोरेशन के लिए। तो मंदिर की स्थिति कैसी है और कब तक ये लोगों के दर्शन भी होगा? मंदिर की स्थिति भी जो है अभी इसका जो उसमें सेज भरा हुआ है अंदर, उसको निकालने का प्रयास कर रहे हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की टीम इसमें है और ये PWD के साथी इसमें है, HC मंडी की लोग हैं। तो एक आधे दिन के अंदर जो है लोकल को काफ़ी धन्यवाद करना चाहूँगा जो वॉलंटियरली यहाँ पर आकर सफाई कर रहे हैं। और अगले एक आधे दिन के अंदर जो है ये सफाई हो जाएगी। और हम एक इसके पेरिफेरी में जो था बाउंड्री है उसमें हम एक रिटेनिंग वॉल भी आने वाले समय में लगाएंगे, ताकि जब फिर से ऐसी की परिस्थिति बनती है तो मंदिर को जो है वो सेफ गार्ड किया जा सके। ये भी हमारा एक दायित्व है जिसके लिए हम कार्य। Make sure to drop a like and comment, and don't forget to subscribe to the News Radar.